सब लंबा से चक्कर हम चले चले के। तो गाइस हमारे पास एक लैम्बोर्गिनी, एक महिंद्रा थार और एक पुलिस की कार। तो गाइस तीनों फुल्ली मॉडिफाइड था गाइस। लैम्बोर्गिनी में बैठने वाले हैं। तो गाइस हम लैम्बोर्गिनी को फुल्ली स्पीड से दिखाने वाले हैं। तो गाइस हमारी लैम्बोर्गिनी घर तक आ चुकी है। गाइस इसका तो गेट ही निकलने लग गया धीरे धीरे और गाइस से तो गिर चुकी है। तो गाइस अभी आप इसका हाल देख ही सकेंगे। भाई इसके तो सबका पुर्जे निकल गए। ये भाई क्या है? दोनों गेट निकल चुके। तो गाइस अभी हमें महिंद्रा थार की बारी है। तो गाइस अभी हमें महिंद्रा थार की बारी। तो गाइस ये भी फुल मॉडिफाइड है। तो गाइस अभी हम महिंद्रा थार में बैठ चुके हैं। अभी हम महिंद्रा थार को उतार चुके हैं। पर मुझे तो नहीं लगता है महिंद्रा थार रोड पर चलने के पार कर पाएगी। तो गाइस अभी हम महिंद्रा थार को वापस घुमा रहे हैं। तो गाइस अभी आप महिंद्रा थार का हाल देख चुके हैं। ये भी गिर चुकी है गाइस। गाइस इसके दोनों गेट निकल चुके हैं। तो गाइस अभी हम पुलिस की कार की बारी है। तो गाइस अभी हमारी पुलिस की गाड़ी की बारी है। तो गाइस ये भी फुल्ली मॉडिफाइड। तो गाइस का पुलिस की गाड़ी है। तो आप सभी लाइक सब्सक्राइब जरूर से कर देना। गाइस अभी पुलिस की गाड़ी बंद करके उतर चुकी है। गाइस ये तो फंस चुकी है। मुझसे गाइस ये रंग चलने को पार कर पाती है। स्पीड से चल रही है, बहुत तेज चल रही है गाड़ी। तो गुलाम पे खाते हैं गाइस। इसके तीन गेट निकल चुके हैं गाइस। एक गेट में चल रहा है। गाइस इसमें एक गेट भी जा चुके हैं। वापस से ढूंढना पड़ेगा गाइस इसको। तो गाइस ये फुल स्पीड से आ रही है। तो गाइस पुलिस गाड़ी में तो पार कर दे। आप सभी जरूर से कर देना।